भाई लोग ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि भाई जैसा कि अपने टाइटल देखा तो भाई आज की वीडियो ना NS200 लवर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा स्पेशल होने वाली है। तो ये जो आवाज़ आती है ना, और आवाज़ के साथ जब आप NS200 के गियर्स चेंज करते हो तो भाई जो फीलिंग आती है ना भाई, काफ़ी ज़्यादा क्रेज़ी है भाई। आज की वीडियो में ना हम जो वो NS200 के एग्जॉस्ट का म्यूज़िक सुनाने वाले हैं और भाई काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखना, मिस मत करना भाई, क्योंकि भाई काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। और जो NS200 लवर्स हैं ना, उनके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा स्पेशल होगी। और जो NS200 बाय करना चाहते हैं ना फ्यूचर में, तो उनके लिए भी ये वीडियो जो वो काफ़ी ज़्यादा स्पेशल होने वाली है, क्योंकि भाई आपको जो वो प्रॉपर फील आएगी कि आप ही जो वो NS200 को राइड कर रहे हो। ठीक है।